अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपके। तो फ्रेंड्स, आज हम आईफोन 7 प्लस को ओपन करना सीखेंगे। तो इसके लिए हमें ये टूल्स की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, सबसे पहले हम इस आईफोन 7 प्लस को खोलने के लिए इसके दो स्क्रू हैं इधर, उनको ओपन करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करेंगे और लकीली कह लें या इसके स्क्रू ड्राइवर इधर ओपन किए हैं पहले किसी ने और उसने दोबारा लगाया ही नहीं है। तो चले हम इससे नेक्स्ट स्टेप करते हैं। ये आईफोन के ये दो स्क्रू जो ड्राइवर हैं, इन्हें ओपन करने के बाद हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है, कोई भी ऐसे ये वाला टूल लेकर ये वाला टूल लेकर इससे हमने से थोड़ा सा इधर से ऊपर उठाना है। ठीक है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, थोड़ा सा ऐसे करना, थोड़ा सा इस टूल से ऐसे थोड़ी सी इसकी उठाने की जगह बनानी है। ठीक है, उसके बाद इधर इसके लॉक होते हैं, तो थोड़ा सा इसको ये आप जैसा कि देख सकते हैं, मैं भूल कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा केयरफुली करना है कि इसकी एलसीडी के ये ना हो कि आप इसकी एलसीडी ब्रेक कर दें। ठीक है, ये यहाँ से हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको इस साइड से भी करेंगे, ये देखें, ठीक हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा, ये हो गया। तो फ्रेंड्स, जब ये देखें, ये ओपन हो गया है आईफोन 7 प्लस। ठीक है, तो अभी हम इसकी यहाँ से बैटरी को जो है वो कर लेंगे डिस्कनेक्ट। यहाँ से हम इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट करेंगे। ठीक हो गया। और ये जो है इसकी एलसीडी की केबल्स उन्हें भी अनप्लग कर देते हैं। कोशिश कीजिएगा कोई प्लास्टिक की चीज़ यहाँ से यूज़ करें। अगर आप कोई लोहे की चीज़ करते हैं तो वो लॉस भी हो सकता है, किसी चीज़ को डैमेज भी हो सकता है। ठीक है, तो बेस्ट रहेगा कि आप कोई प्लास्टिक की चीज़ यूज़ करें। तो ये थी आज की आईफोन 7 प्लस की डिसम्बली। आपने देखा है ये। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपके। तो फ्रेंड्स, आज हम आईफोन 7 प्लस को ओपन करना सीखेंगे। तो इसके लिए हमें ये टूल्स की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, सबसे पहले हम इस आईफोन 7 प्लस को खोलने के लिए इसके दो स्क्रू हैं इधर, उनको ओपन करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करेंगे और लकीली कह लें या इसके स्क्रू ड्राइवर इधर ओपन किए हैं पहले किसी ने और उसने दोबारा लगाया ही नहीं है। तो चले हम इससे नेक्स्ट स्टेप करते हैं। ये आईफोन के ये दो स्क्रू जो ड्राइवर हैं, इन्हें ओपन करने के बाद हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है, कोई भी ऐसे ये वाला टूल लेकर ये वाला टूल लेकर इससे हमने से थोड़ा सा इधर से ऊपर उठाना है। ठीक है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, थोड़ा सा ऐसे करना, थोड़ा सा इस टूल से ऐसे थोड़ी सी इसकी उठाने की जगह बनानी है। ठीक है, उसके बाद इधर इसके लॉक होते हैं, तो थोड़ा सा इसको ये आप जैसा कि देख सकते हैं, मैं भूल कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा केयरफुली करना है कि इसकी एलसीडी के ये ना हो कि आप इसकी एलसीडी ब्रेक कर दें। ठीक है, ये यहाँ से हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको
इस साइड से भी करेंगे। ये देखें ठीक हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा, ये हो गया। तो फ्रेंड्स जब ये देखें ये ओपन हो गया है आईफोन 7 प्लस। ठीक है, तो अभी हम इसकी यहाँ से बैटरी को जो है वो कर लेंगे डिस्कनेक्ट। यहाँ से हम इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट करेंगे। ठीक हो गया। और ये जो है इसकी एलसीडी की केबल्स उन्हें भी अनप्लग कर देते हैं। कोशिश कीजिएगा कोई प्लास्टिक की चीज़ यहाँ से यूज़ करें। अगर आप कोई लोहे की चीज़ करते हैं तो वो लॉस भी हो सकता है, किसी चीज़ को डैमेज भी हो सकता है। ठीक है, तो बेस्ट रहेगा कि आप कोई प्लास्टिक की चीज़ यूज़ करें। तो ये थी आज की आईफोन 7 प्लस की असेंबली। आपने देखा है ये। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपके। तो फ्रेंड्स आज हम आईफोन 7 प्लस को ओपन करना सीखेंगे। तो इसके लिए हमें ये टूल्स की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, सबसे पहले हम इस आईफोन 7 प्लस को खोलने के लिए इसके दो स्क्रू हैं इधर, उनको ओपन करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करेंगे। और लकीली कह लें या इसके स्क्रू ड्राइवर इधर ओपन किए हैं पहले किसी ने और उसने दोबारा लगा ही नहीं है। तो चले हम इससे नेक्स्ट स्टेप करते हैं। ये आईफोन के ये दो स्क्रू जो ड्राइवर हैं, इन्हें ओपन करने के बाद हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है, कोई भी ऐसे ये वाला टूल लेकर ये वाला टूल लेकर इससे हमने इसे थोड़ा सा इधर से ऊपर उठाना है। ठीक है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, थोड़ा सा ऐसे करना, थोड़ा सा इस टूल से ऐसे थोड़ी सी इसकी उठाने की जगह बनानी है। ठीक है, उसके बाद इधर इसके लॉक होते हैं, तो थोड़ा सा इसको ये आप जैसा कि देख सकते हैं मैं बंद कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा केयरफुली करना है कि इसकी एलसीडी के ये ना हो कि आप इसकी एलसीडी ब्रेक कर दें। ठीक है, ये यहाँ से हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको इस साइड से भी करेंगे। ये देखें ठीक हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा, ये हो गया। तो फ्रेंड्स जब ये देखें ये ओपन हो गया है आईफोन 7 प्लस। ठीक है, तो अभी हम इसकी यहाँ से बैटरी को जो है वो कर लेंगे डिस्कनेक्ट। यहाँ से हम इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट करेंगे। ठीक हो गया। और ये जो है इसकी एलसीडी की केबल्स उन्हें भी अनप्लग कर देते हैं। कोशिश कीजिएगा कोई प्लास्टिक की चीज़ यहाँ से यूज़ करें। अगर आप कोई लोहे की चीज़ करते हैं तो वो लॉस भी हो सकता है, किसी चीज़ को डैमेज भी हो सकता है। ठीक है, तो बेस्ट रहेगा कि आप कोई प्लास्टिक की चीज़ यूज़ करें।
तो ये थी आज की आईफोन 7 प्लस की असेंबली। आपने देखा है ये। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपके। तो फ्रेंड्स आज हम आईफोन 7 प्लस को ओपन करना सीखेंगे। तो इसके लिए हमें ये टूल्स की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, सबसे पहले हम इस आईफोन 7 प्लस को खोलने के लिए इसके दो स्क्रू हैं इधर, उनको ओपन करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करेंगे और लकीली कह लें या इसके स्क्रू ड्राइवर इधर ओपन किए हैं पहले किसी ने और उसने दोबारा लगाया ही नहीं है। तो चले हम इससे नेक्स्ट स्टेप करते हैं। ये आईफोन के ये दो स्क्रू जो ड्राइवर हैं, इन्हें ओपन करने के बाद हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है, कोई भी ऐसे ये वाला टूल लेकर ये वाला टूल लेकर इससे हमने इसे थोड़ा सा इधर से ऊपर उठाना है। ठीक है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, थोड़ा सा ऐसे करना, थोड़ा सा इस टूल से ऐसे थोड़ी सी इसकी उठाने की जगह बनानी है। ठीक है, उसके बाद इधर इसके लॉक होते हैं, तो थोड़ा सा इसको ये आप जैसा कि देख सकते हैं, मैं भूल कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा केयरफुली करना है कि इसकी एलसीडी के ये ना हो कि आप इसकी एलसीडी ब्रेक कर दें। ठीक है, ये यहाँ से हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको इस साइड से भी करेंगे, ये देखें ठीक हो गया। उसके बाद हम थोड़ा सा ये हो गया। तो फ्रेंड्स जब ये देखें ये ओपन हो गया है आईफोन 7 प्लस। ठीक है, तो अभी हम इसकी यहाँ से बैटरी को जो है वो कर लेंगे डिस्कनेक्ट। यहाँ से हम इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट करेंगे। ठीक हो गया। और ये जो है इसकी एलसीडी की केबल्स उन्हें भी अनप्लग कर देते हैं। कोशिश कीजिएगा कोई प्लास्टिक की चीज़ यहाँ से यूज़ करें। अगर आप कोई लोहे की चीज़ करते हैं तो वो लॉस भी हो सकता है, किसी चीज़ को डैमेज भी हो सकता है। ठीक है, तो बेस्ट रहेगा कि आप कोई प्लास्टिक की चीज़ यूज़ करें। तो ये थी आज की आईफोन 7 प्लस की असेंबली। आपने देखा है ये